हाय फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपके लिए। अगर आप कुछ तीखा चटपटा और बिल्कुल तिखट खाना पसंद करते हैं ना, तो ये रेसिपी सिर्फ आपके लिए। आप इसे दाल चावल रोटी सब्जी के साथ खाइए या फिर ऐसे ही खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। मैं इसे रोटी पर ऐसे ही सर्व कर रही हूँ। ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। अगर आपने ये रेसिपी एक बार बना ली ना, तो हर बार आप यही बनाएंगे। आप इसे सालों साल स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी है, बनाना उतना ही आसान है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जो भी रेसिपी मैं डालूँ ना, उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। इसके लिए यहाँ पर मैंने 200 ग्राम हरी वाली तीखी वाली हरी मिर्ची ली है और एक अदरक का टुकड़ा लिया है और 15 से 20 लहसुन की कलियां ली हैं। इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अब मैंने मिर्ची को धो कर सुखा लिया है अच्छे से। एक भी मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए हमारा, इस बात का ध्यान रखना है। और इसके ऊपर के डंठल को हम तोड़कर अलग कर देंगे। यहाँ पर मैंने पूरी मिर्ची के डंठल अलग कर दिए हैं। अब इसे मैं अपने चॉपिंग बोर्ड पर निकाल लूंगी। ये देखिए, मैं अपनी सारी मिर्ची चॉपिंग बोर्ड पर निकाल रही हूँ और इसे बिल्कुल रफली चॉप कर लेंगे, मतलब मोटा मोटा सा दरदरा सा काट लेंगे। यहाँ पर मैं इस तरीके से काट ले रही हूँ जल्दी से। अगर आपके हाथों में जलन होती है ना, तो आप ऑयल लगाइए या फिर ग्लव्स का यूज जरूर कीजिएगा। मैं ऐसे ही इसे कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी आदत हो गई है। आप इसको प्लीज ग्लव्स पहनकर ही काटिएगा, नहीं तो हाथों में जलन हो जाती है। देखिए, यहाँ पे झटपट से मैंने रफली इसे चॉप कर लिया है। यहाँ पे सारी मिर्ची मेरी रफली चॉप हो गई है। यहाँ कुछ कुछ बची है तो वो भी मैंने काट ली है। अब मैं अदरक को भी बिल्कुल बारीक चॉप कर लूंगी। इसे हम दरदरा कूटेंगे, ये मतलब कि मैं इसे खलबट्टे में कूटूंगी, इसलिए मैं इस तरीके से रफली चॉप कर रही हूँ कि जल्दी से मेरा कूट जाए। ऐसे ही मैंने अदरक और लहसुन को भी कट कर लिया है, बिल्कुल बारीक बारीक झटपट से कट जाता है। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है इस रेसिपी में और कई सालों तक आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। बिल्कुल घर के बेसिक सामान से हम आज एक ऐसी रेसिपी बना के तैयार करेंगे जिसे आप खाते ही रह जाएंगे। यहाँ पे देखिए, मैंने सारी चीज़ें बिल्कुल रफली चॉप कर ली है, मतलब यहाँ पे देखिए दरदरा कूट लिया है। इसी तरीके से आपको भी कूट लेना है। आप इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक पैन गर्म होने के लिए रखा था, इसमें डाल देंगे हम 1/4 कप तेल। यहाँ पर अभी मैं 1/4 कप तेल डालूंगी और कम लगेगा तो हम इसे बाद में और तेल और भी डाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए, इस तरीके से मैं तेल को अच्छे से गर्म कर लूंगी। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। धुएं निकलने तक गर्म होने के बाद मैंने फिर गैस को बंद कर दिया। अब इसमें मैंने 1 चम्मच डाल दी है सौंफ। तड़के के लिए मैं यहाँ पर सौंफ का यूज कर रही हूँ। 1 चम्मच सौंफ, आधे चम्मच मेथी दाना। मेथी दाने से ये लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है, मतलब लंबे समय तक हमारी रेसिपी चलती है। और यहाँ पर 1 चम्मच डाल दी है मैंने राई। और यहाँ पर हम जीरे का यूज करेंगे। जीरा यहाँ पर मैं 2 चम्मच डाल रही हूँ। एक एक चम्मच सारी चीजें डाली हैं तो 2 चम्मच मैंने जीरा डाल दिया और मेथी डाली है आधे चम्मच। यहाँ पर हम सभी को चटकने देंगे। जैसे ही थोड़ा चटक जाएंगे ना, तो हम 1 चम्मच इसमें कलौंजी डाल देंगे बाद में, क्योंकि इसे हमें अचार के तरह में यूज करना है, तो इसलिए मैंने लास्ट में कलौंजी भी डाली। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और जो मिर्ची हमने कूट कर रखी थी वो इसमें ऐड कर देंगे। अब मिर्ची का हमें कच्चापन निकालने तक इसे तल लेना है, मतलब भून लेना, अच्छे से हमें फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे देखिए कच्चापन निकल गया है। यहाँ पे मेरे पास धनिया भी थी तो मैंने उसे भी अच्छे से धोकर सुखा लिया, फिर बारीक चॉप करके इसमें डाल दिया। ये देखिए, इसमें ना धांस बहुत तेज आई थी, लेकिन ये इतनी ज्यादा टेस्टी लगी थी ना, मैं 2 की जगह 4 रोटी खा लिए। आप एक बार ये रेसिपी जरूर से ट्राई कीजिएगा, मेरे कहने पे जरूर से ट्राई कीजिएगा। आप सालों साल स्टोर करके रख सकते हैं। दाल चावल के टेस्ट को ये दोगुना करती है। यहाँ पे देखिए, इसका पूरा मॉइस्चर निकल गया है, थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है हमारी मिर्ची और लहसुन का। इसी तरीके से हो जाना चाहिए। इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर, आप कुछ बेसिक से मसाले डालते हैं। सबसे पहले मैंने डाल दिया 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर और यहाँ पर 1/4 चम्मच डाल दूंगी मैं हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर मैं यहाँ पर कलर के लिए यूज कर रही हूँ। और इसमें डाल देंगे 2 चम्मच अमचूर। अमचूर जो हमारे तीखेपन को भी कट करता है और ये खटास देता है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है गरम मसाला, बिल्कुल थोड़ा सा डाला है गरम मसाला। गरम मसाले का यूज ज्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा सा ही, बस उसका टेस्ट को इनहेंस करना है, बस इतना ही गरम मसाले का हम यूज करेंगे। अब इसे हम अच्छे से पका लेंगे मसालों को। और इसमें डाल दूंगी मैं 1/4 कप पानी।
ताकि मेरे मसाले अच्छे से सारे मिर्ची में अच्छे से मिल जाए, इसलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर पानी डाल दे रही हूँ। अगर आपको लंबे समय तक चलाना है तो यहाँ पर पानी की जगह विनेगर का भी यूज आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने इसको एक बार अच्छे से चला लिया और ये तेल छोड़ने तक इसे हमने पका लिया है। बिल्कुल तेल छोड़ने तक हमें पका लेना है। यहाँ पे मेरी रेसिपी बन करके तैयार है। यहाँ पे मैंने गैस को कर दिया है बंद और हमारी रेसिपी, अभी से मेरे मुंह में पानी आ रहा है तो मैंने झटपट से इसे सर्व करने के लिए रख दी। यहाँ पर मैं एक कटोरी में इसे सर्व कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। आप इसे अचार बोलिए, चटनी बोलिए या फिर चुंदा बोलिए, मिर्ची का बहुत टेस्टी लगता है। आपने एक बार बना लिया ना तो हर बार यही तरीका अपनाएंगे बनाने के लिए। बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी, खाने में जितना ज़्यादा टेस्टी है बनाना उतना ही आसान है। घर के कुछ बेसिक सामान से बन करके तैयार हो जाती है। आप भी मेरे कहने पे ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब मैंने इसको स्टोर करने के लिए एक ग्लास का जार ले लिया, जिसे धो करके धूप में सुखा लिया है। बिल्कुल भी मॉइस्चर उसमें नहीं होना चाहिए। अब इसमें अपनी डाल रही हूँ मिर्ची का अचार। देखिए कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है ना। तीखा चटपटा खाने के वालों के लिए तो ये बिल्कुल फेवरेट है। अगर घर में तीखी सब्जी ना बने या फिर आपको ऐसा कुछ तीखा चटपटा खाने की क्रेविंग हो तो ये आप निकाल करके खा सकते हैं और सालों साल स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं इसे रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए मेरे पास रोटियां रखी थी तो मैं उसके ऊपर अपने डाल रही हूँ ये अचार या चटनी और इसे खाइए। साथ में मैंने रखा है प्याज। बिना सब्जी के भी आप ये खा सकते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।